नमस्कार, मैं ममता पंवार और आज की क्लास फिर से स्टार्ट। और मेरे साथ हैं दुर्गा शाह मैम। सबसे पहला नंबर दुर्गा शाह मैम का ही आता है। तो 3 चक्कर हम भाग चुके हैं और पसीना आप देख सकते हैं, 4:30 बजे भी कितना पसीना आ रहा है। और अभी देखिए बिल्कुल अंधेरा है। ये पुल की तस्वीर मैं आपको दिखा रही हूँ, लेकिन इस समय गाड़ी सिखाने में मुझे बहुत मज़ा आ रहा है, क्योंकि थोड़ा ठंड भी, अच्छी हवा भी चलती है और थोड़ा आज बारिश के छींटे भी आ रहे हैं। तो इस समय बहुत मज़ा आ रहा है। लेकिन 11 बजे 10 बजे बहुत धूप हो जाती है, जिस वजह से मुझे यहाँ पे गाड़ी सिखाने का मन नहीं करता है। तो आशा करती हूँ कि आज की क्लास मेरी अच्छी स्टार्ट होंगी और सारी मैडमों को मैं अच्छे तरीके से सिखा सकूँ। ये मेरा एक प्रण है कि सारी मैडमों को मैं बेस्ट से बेस्ट बनाऊँ। तो इसी के साथ थैंक यू सो मच।